दोस्तों, टेक्निकल इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे कि एम्पलीफायर के अंदर ऑक्सिलरी जो लीड होती है उसके द्वारा हम माइक सर्किट कैसे बनाएं। तो उसके लिए एक छोटा सा सर्किट बनाएंगे हम BC547 के द्वारा। तो बताते हैं सर उसके बारे में। एम्पलीफायर का AUX सर्किट या माइक्रोफोन कैसे बनाएं। बताते हैं सर उसके बारे में। एक हम लेते हैं BC547 ट्रांजिस्टर। BC547 इसके 1 और 2 नंबर पर हम 100 के रेजिस्टेंस लगाते हैं। 100 के इसके 2 नंबर पर हम 104 PF लगाते हैं, 104। और यहीं से एक रेजिस्टेंस लगाते हैं 10 के, और यहीं से एक रेजिस्टेंस और लगाते हैं हम 10 के। और यहाँ से हम लगाते हैं 104 PF। उसको हम दे देते हैं ऑक्सिलरी लीड के AUX प्लस। और जहाँ पर ये दोनों जुड़े होते हैं रेजिस्टेंस, यहाँ पर हम देते हैं प्लस 3.7 वोल्ट DC। और 3 नंबर से एक हमारा ये माइक होता है, और इसको दे देते हैं जहाँ पर हमारा ये कंडेंसर आया हुआ है, ये हमारा माइक है। और इसके 3 नंबर से हम दे देते हैं -3.7 वोल्ट DC, -3.7 वोल्ट DC। और यहीं पर ऑक्सिलरी का AUX का प्लस आउट कर लेते हैं, वो सॉरी माइनस आउट हो जाता है। तो ये था सर हमारा छोटा सा वीडियो जो कि एम्पलीफायर में ऑक्सिलरी लीड माइक्रोफोन कैसे बनाएं उसके बारे में। तो आशा करते हैं वीडियो समझ में आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।